अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो आज मैं आप लोगों के लिए जिन भैंस की वीडियो लेकर आई हूँ वो दुनिया के बेहतरीन कीमती हद से भी ज़्यादा कीमती बैड़ है और ख़ूबसूरत से ख़ूबसूरत तरीन बैड़ा है। आप देख सकते हैं ये बैड़ इंतहाई खूबसूरत है और जितने ही खूबसूरत है ना, जितना बोला जाए इतनी कम है। इतनी खिदमत, इतना ज़्यादा इनकी केयर की जाती है कि आप सोच भी नहीं सकते। और दुनिया का सबसे महंगा तरीन बैल ये रहा। आप देख सकते हैं ये इंतहाई बड़ा और कीमती बैल है और हद से भी ज़्यादा खूबसूरत बैल, जो कि इस वीडियो में आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। जगह जगह पे जाके आप लोगों के लिए शॉर्ट से शॉर्ट वीडियो बनाकर लाती हूँ, घर में लाकर इसकी एडिटिंग करती हूँ। एडिटिंग करने के बाद आप लोगों के सामने पेश करती हूँ कि आप लोगों को मेरी बनाई हुई ये वीडियोस पसंद आए। लेकिन अफसोस कि शायद आपको मेरी वीडियोस पसंद नहीं आती। आप मेरी वीडियो को नहीं लाइक करते हो, नहीं सब्सक्राइब करते हो और मैं नहीं जानती कि मेरी वीडियोस में और क्या कमी है जिससे मैं कट करूँ। तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि मैं ऐसी कौन सी गलती है मेरी वीडियो में जो आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद नहीं आती, मुझे लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते। तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि क्या है। और आपको इसमें ना सिर्फ मैंने बैल दिखाया है बल्कि भैंस के जो कट्टे वगैरह हैं वो भी है। और मेरी आवाज़ थोड़ी बोली थोड़ी चेंज हो जाएगी। बकरा भी है इसमें, बैड़ा भी है और भैंस का कट्टा भी है, जिसे हम लोग कट्टा ही बोलते हैं। और अंग्रेज़ी में उसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं एक गाँव साइड लड़की हूँ और मुझे जानवरों का हद से भी ज़्यादा शौक है और हम अपने घर में भी रखे हुए हैं। और आप लोगों को आहिस्ता आहिस्ता मोबाइल में समझ बताऊँगी, लेकिन फिलहाल जितना है कि मुझे जिस तरह की बोली आती है मैं बिल्कुल बता रही हूँ, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि हद से भी ज़्यादा खूबसूरत से खूबसूरत बैल है इसमें। और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स में बताइए कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगती है। अगर आपको इससे भी अच्छी वीडियोस चाहिए या किसी और जानवर की वीडियोस चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं कि आप भी किस तरह की वीडियोस चाहिए, आप और भी इस तरह की वीडियोस बनाएं। सो अल्लाह हाफिज़। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि जितनी मैं मेहनत करती हूँ ना, इस मेहनत की बेस पर इतना तो मेरा बनता है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। सो अल्लाह हाफिज़।